तो गाइस आज का हमारा ड्राइंग चैलेंज है प्लीज ड्रॉ चेनसॉ मैन। और गाइस जब मैं इस ड्राइंग को बना रहा था तो फिर से मेरी मम्मी आ गई और कहने लगी कि हे भगवान ये लड़का कितनी अजीबोगरीब ड्राइंग्स बनाता है, शरीर इंसान का रहेगा और सर पे राक्षस बना देगा। फिर मैंने अपनी मम्मी को बताया कि मम्मी ये एक जीता जागता आरा मशीन है। तो मम्मी ने कहा कि अच्छा एक इच्छाधारी आरा मशीन। मैंने कहा हाँ कुछ ऐसा ही समझ लो। अब गाइस मैंने चैलेंज तो कंप्लीट कर दिया, तो अगर आप लोग इस वीडियो पे अपना एक लाइक ऐड करते हो तो मैं अपनी मेहनत सफल समझूंगा। और ये देखो बातों ही बातों में तो हमारा ड्राइंग भी कंप्लीट हो गया। तो अगर अच्छा लगा हो तो लाइक करना और बहुत अच्छा लगा हो सब्सक्राइब भी करना। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।